الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. آج کی تراویح میں سورة النساء مکمل ہوئی اور سورة المائدہ کا کچھ حصہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے سورة النساء کی آیت کا انتخاب کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهِ، کہا کہ ہم نے تم سے پہلے گزرے اہل کتاب کو بھی اور تم کو بھی اسی بات کی وصیت کی ہے کہ اللہ سے ڈر کر چلو. تو دیکھیے، اللہ تعالیٰ کی وصیت کا بیان ہے. وصیت میں نصیحت سے زیادہ معنی پائے جاتے ہیں. ایک ہوتی ہے نصیحت اور ایک ہوتی ہے وصیت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں یہی لفظ وصیت استعمال کیا. اللہ نے کہا کہ رب العالمین کی وصیت کیا ہے اس امت کو بھی اور اس امت سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان کو بھی. کہا رب العالمین کی وصیت سبھی کے لیے یہ کہ اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈر کر چلو، اللہ سے ڈر کر زندگی گزارا کرو. تقوی کا دامن تمہارے ہاتھ سے چھوٹنا نہیں چاہیے. تمہاری زندگی ہمیشہ تقوی کے سائے میں گزرنی چاہیے. تمہارے شب و روز، تمہارے لیل و نہار، تمہاری زندگی کا لمحہ لمحہ تقوی کے سائے میں گزرنا چاہیے اور تقوی کے لیے گزرنا چاہیے. اللہ کی وصیت تقوی کی، پیارے نبی کی وصیت بھی تقوی کی. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ وَعَظَنَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مَوْعِظَةً بَلِيغَةً ذَرَفَتْ مِنْهَا الْعُيُونَ وَوَجِلَتْ مِنْهَا الْقُلُوبِ فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ كَأَنَّهَا مَوْعِظَةُ مُوَدِّعٍ فَأَوْصِنَا. فَقَالَ أُوصِيكُمْ بِتَقْوَى اللَّهِ. حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے نبی نے بڑی فصیح و بلیغ نصیحت ارشاد فرمائی مسجد نبوی میں. ایسی نصیحت کہ جس نصیحت کو سن کر سارے صحابہ کی آنکھیں بہ پڑی، سب رونے لگے، اور جس نصیحت کو سن کر سب کے دل کانپ اٹھے. اور آپ کا انداز نصیحت ایسا تھا کہ ایک صحابی سوال کر بیٹھے، کہا اللہ کے نبی، نصیحت تو آپ ہمیشہ کرتے ہیں، کرتے رہے، لیکن آج کا انداز نصیحت ہی کچھ الگ ہے، اور یوں لگ رہا ہے آج کے انداز نصیحت سے کہ شاید آپ دنیا سے بہت جلد رخصت ہونے والے ہیں. کأنها موعظة مودع، یہ ایسے الفاظ آپ نے فرمائے ہیں، ایسی نصیحت فرمائی ہے، لگ رہا ہے کہ بہت جلد دنیا کو آپ الوداع کہنے والے ہیں، ہم سب کو الوداع کر کے رخصت ہونے والے اس دنیا سے. اگر بات ایسی ہی ہے فاوصینا، تو اللہ کے نبی دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے ہمیں وصیت کر جائیے. تو دیکھیے، جب صحابی نے وصیت کی درخواست کی تو سب سے پہلی وصیت، آپ نے کئی وصیتیں فرمائی لیکن جو سب سے پہلی وصیت آپ نے ارشاد فرمائی، کہا اوصیکم بتقوی اللہ. دیکھو، میری وصیت تم سب کے لیے پہلی وصیت یہ ہے
अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। ये कितनी बड़ी बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत भी तकवे की, अल्लाह की वसीयत भी तकवे की, और खास खास मौकों पर खास खास सहाबा को जब आप नसीहत करते थे तब भी इसी तकवे की। हजरत अबू जर गिफारी रजी अल्लाह नु कहते हैं, एक मरतबे आपने मुझसे फरमाया इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंत, कहा कि अबू जर जहां रहो अल्लाह से डरते रहो, तकवे का दामन तुम्हारे हाथ से नहीं छूटना चाहिए। ऐसा नहीं कि मस्जिद में हैं तो मुत्तकी हैं और बाजार में गए तो अपना सारा तकवा मस्जिद में छोड़ के चले गए और बाजार में बैठ के झूठ बोल रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं और निगाहों को आजाद छोड़े हुए हैं। नहीं, इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंत, तकवा अल्लाह के उस डर को कहते हैं जो हर वक्त होता है, हर जगह होता है, हर मौसम में होता है, हर महीने में होता है, हर हफ्ते में होता है, हर दिन में होता है, हर एक के साथ होता है। तकवा बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज। कुरान खत्म हुआ, देखो अल्लाह की वसीयत तकवे की ना, कुरान जो खत्म हुआ आसमान से आने वाली सबसे आखिरी वही, लास्ट और फाइनल आयत जो आसमान से उतरी ना उसमें भी बस इसी तकवे का हुक्म, आखिरी आयत जिस पर वही का खातिमा हुआ वो आयत थी वत्तकु यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह, ऐ लोगों डरो उस दिन से जिस दिन तुम सबको अल्लाह की तरफ लौटना है, डरो उस दिन से जिस दिन के तुम सब अल्लाह की जानिब लौटाए जाओगे। ये आखिरी आयत थी जब जिस पे वही खत्म हुई, और इसमें भी देखो तकवे का हुक्म है और तकवे की वसीयत है। तो मोहतरम भाइयों, तकवा बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी सिफत है, मुत्तकी इंसान की शान ही अलग होती है, मुत्तकी इंसान का जीना ही अलग होता है, मुत्तकी इंसान की जिंदगी ही अलग होती है, उसका लेन देन ही अलग होता है, उसके मामलात ही अलग होते हैं, इंसानों के साथ उसका सुलूक ही अलग होता है। मुत्तकी इंसान अखलाक वाला होता है, मुत्तकी इंसान किसी पे जुल्म करने वाला नहीं होता, वो किसी का हक मारने वाला नहीं होता, वो किसी का हक दबाने वाला नहीं होता, वो ना हक जबरदस्ती करने वाला नहीं होता, वो सबके साथ इंसाफ करने वाला और इंसाफ के साथ चलने वाला होता है। तकवा बहुत बड़ी चीज है, इसीलिए शरीयत अहम अहम मौकों पर हमें इस तकवे के भूले हुए सबक को याद दिलाती है कि तकवे के सबक को जिंदगी में ना भूलो। दूल्हा बैठता है, हाँ, शादी की महफिल जमी है, सारे लोग खुश हैं, दुल्हे के रिश्तेदार भी हैं, दुल्हन के रिश्तेदार भी हैं, खुशी की महफिल जमी है, खुशी की मजलिस है, दो इंसानों की खुशी नहीं, एक लड़का और लड़की की खुशी नहीं, दो खानदानों की खुशी है। और इस मौके पर भी शरीयत जो मैसेज देती है क्या है, काजी जो खुतबा मसनून खुतबा पढ़ता है क्या है, तीन आयतें पढ़ता है काजी और तीनों आयतें शुरू होती हैं लफ्ज तकवा से। निकाह की खुशी के मौके पर, शादी की खुशी के मौके पर सुभान अल्लाह, और तीनों आयतें शुरू हो रही तकवे से। या अय्युहल लदीन आमनु तक्कुल्लाह हक तुकाते, ईमान वालों अल्लाह से वैसे डरो जैसे डरना चाहिए, कमा हक्कहू डरो। या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुमुल लदी खलकक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, ए लोगो डरो अपने उस रब से जिसने तुम सबको एक जान से पैदा किया। या अय्युहल लदीन आमनु तक्कुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा, ईमान वालों अल्लाह से डरो सीधी सीधी बात कहा करो। शादी जैसे मौके पर दुल्हे के लिए नसीहत, दुल्हन के लिए नसीहत, महफिल में जमा तरफैन और दोनों खानदान के लोगों के लिए नसीहत तकवे की, क्योंकि नई जिंदगी शुरू हो रही है, नए खानदान की बुनियाद पड़ रही है।
अगर ये तकवे के साथ जिंदगी गुजारेंगे, तकवे की बुनियाद पर अगर खानदान की बुनियाद पड़ेगी, कामयाब जिंदगी, कामयाब खानदान। मसाइल वहां शुरू होते हैं जहां आदमी का दिल तकवे से खाली हो। तकवा कहां हो? दिल में होता है, दिल में। समझ में आ रही बात? हा? और जब दिल में तकवा होता है ना, तो उसका इजहार, जैसे मैंने कहा, आदमी की एक एक अदा से होता है, एक एक अमल से होता है। उसके बिजनेस से भी उसके तकवे का इजहार होता है, वो खरीदे तो भी उसके तकवे का इजहार होता है, वो बेचे तो भी उसके तकवे का इजहार होता है, वो बोले तो भी उसके तकवे का इजहार होता है, वो किसी के साथ भी मामला करे उसके तकवे का इजहार होता है। तकवा बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, जन्नतुल फिरदौस में सबसे ज्यादा इंसानों को ले जाने वाला अमल कौन सा है? मा अक्सरु मा युदखिलु नासल जन्ना, जन्नतुल फिरदौस में सबसे ज्यादा इंसानों को ले जाने वाला अमल, आपने कहा तक्वल्लाह। कहा कि जन्नतुल फिरदौस में सबसे ज्यादा इंसानों को ले जाने वाला अल्लाह का तकवा है। दिल में वाकई अल्लाह का डर हो, कुछ कहने से पहले सोचे अल्लाह पूछे तो क्या जवाब दूंगा, कुछ करने से पहले सोचे अल्लाह पूछे तो क्या जवाब दूंगा, यह इंसान सोच ले और इस सोच के साथ जिंदगी गुजारे। कहा यह तकवा, यह डर सबसे ज्यादा इंसानों को जन्नत में लेके जाता है। और जो मुत्तकी इंसान होता है ना, उसको अल्लाह सच्ची इज्जत नसीब करता है, कहां? दुनिया में भी और आखिरत में भी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, मन अकरमुन नास, कहा अल्लाह के नबी, लोगों में सबसे ज्यादा लायक इज्जत कौन है, इज्जत वाला सबसे ज्यादा कौन है? आपने कहा अतकाहुम, जो अल्लाह से सबसे ज्यादा डरता हो वो सबसे ज्यादा लायक इज्जत है। और कुरान ने भी कहा सूरतुल हुजरात में, इन अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कहा कि लोगों, तुम्हारा हसब, तुम्हारा नसब, तुम्हारा खानदान, तुम्हारी दौलत, तुम्हारी तिजारत, तुम्हारे बंगले, ये कोई माना नहीं रखते। अल्लाह के पास तुम्हें रुतबा दिलाने वाली चीज, मकाम दिलाने वाली चीज, इज्जत दिलाने वाली चीज क्या है? अल्लाह का तकवा है। जो अल्लाह के दरबार में, अल्लाह की जनाब में जितना तकवा लेके जाएगा, उतनी इज्जत से वो नवाजा जाएगा। इसलिए हजरत, तकवे का दामन कभी जिंदगी में अपने हाथ से छोड़िए मत। तकवे के दामन को मजबूती से थामिए और तकवे के साए में अपनी जिंदगी गुजारने की कोशिश कीजिए। रब्बुल आलमीन से उसका डर, उसका तकवा मांगिए, जैसे प्यारे नबी मांगते थे कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल अफाफा वल गिना, अल्लाह मैं तुझसे हिदायत मांगता हूं, वत्तुका और तकवा मांगता हूं, वल अफाफ पाकदामनी मांगता हूं, वल गिना बेनयाजी मांगता हूं, तेरे बंदों से मुझे बेनयाज कर दे। तो अल्लाह से दुआ भी करनी चाहिए। दुआ है रब्बुल इज्जत से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को भी और आप सभी सुनने वालों को अपने फजल व करम से अपने मुत्तकी बंदों में शामिल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।